Namaste, I am Vandana. Welcome to my channel Vandana Dubey Home Cooked Food. Friends, today I teach you the medicine my mother and grandmother always give when winter start, because in winter we have cough and cold. So this is the medicine, homemade medicine. तो आज हम बना रहे हैं दादी नानी और मम्मी वाला नुस्खा, जो है सर्दी खांसी जुकाम जो होता है हमें विंटर में सर्दियों में, उसकी दवाई। तो चलिए हम बनाते हैं घर में ही दवाई। सो दिस इज द मेडिसिन लुक लाइक। इस तरह से देखेगी हमारी मेडिसिन। प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल हु वॉच फर्स्ट टाइम। दिस इज द इंग्रेडिएंट्स: ब्लैक पेपर पाउडर हाफ टी स्पून, हाफ अ कप जैगरी रॉ शुगर, एंड दिस इज द हाफ फिंगर साइज जिंजर। ऑलरेडी आई पील दिस जिंजर। तो हमने आधा कप गुड़ लिया है। नाउ पैन इज हॉट, आई यूज द आयरन पैन बट ऑल्सो यूज एनी टाइप ऑफ पैन। तो मैंने आधा कप गुड़ लिया है, आधी चम्मच मैंने पिसी हुई काली मिर्ची ली है और थोड़ा सा टुकड़ा अदरक का लिया है। अदरक करीब 2 चम्मच कद्दूकस किया हुआ मान सकते हैं हम लोग, थोड़ा ज़्यादा कम भी कर सकते हैं। सो वी ऐड द ब्लैक पेपर पाउडर। नाउ मिक्स इट, अच्छे से मिलाएंगे इसको। This is all three ingredients very good for the throat infection, very good also for the digest system, like good for the stomach problem. Now I grated the ginger. हम अदरक को कद्दूकस भी कर सकते हैं, पीस के भी डाल सकते हैं, ये हमारे ऊपर है किस तरह से हमें डालना है। और ये तीनों ही चीज़ें जो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ ये बहुत ही अच्छी होती हैं। गले में अगर कोई खरांच है या फिर आवाज़ बैठ गई है, सर्दी जुकाम बहुत ज़्यादा है, पेट की कोई खराबी, मतलब जैसे कि खाना नहीं अच्छे से हो रहा है, तेल वाला खाना ज़्यादा खा लिया, तो ये तीनों ही चीज़ें बहुत अच्छी हैं और आप लोग ज़रूर बनाइए। ख़ास तौर से सर्दियों में तो बहुत ही ज़रूरी है। So now we mix, and this is we cook only 3 or 4 minutes, very medium low heat, not the medium heat, sorry, only low heat. तो हम इसे 3 से 4 मिनट एकदम कम गैस पर हम इसको कुक करेंगे। दिस इज ऑलमोस्ट कुक एंड नाउ आई जस्ट कीप फॉर द कूल डाउन। हम इसको रेस्ट करने के लिए रख देंगे। आफ्टर कूल डाउन दे लुक लाइक दिस। सो नाउ इज थिक। ये देखिए ठंडा होने के बाद इस तरह से बन जाएगा। इसे हम आधी चम्मच करके खा सकते हैं रोज रात को। और सर्दी जुकाम नहीं भी है तो भी खाना चाहिए। इससे क्या होगा, होगा नहीं, अगर होने वाला भी होगा ना तो होगा नहीं, और अगर है तो 2 गोलियां खा लीजिए इस तरह से। So I make round circle balls like this. So normally we eat half teaspoon each day every night, but if you have a cough and cold, then you eat 1 teaspoon each day. So this is round ball is ready. You can eat every day in the night time, one ball. I hope everyone like this homemade medicine, cough and cold medicine.